ये बेनाड्रिल सिरप जो पुरानी खांसी और नई खांसी और कफ खांसी या सूखी खांसी में बहुत इस्तेमाल होता है बेनाड्रिल सिरप। इसका डोज है सुबह शाम एक एक ढक्कन लेना है और इसे एक ढक्कन लेने के बाद पानी नहीं पीना है। ये तुरंत आराम करता है। 150 ml का है ये सिरप।